अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका दोस्त, आपका भाई काशिफ वसीम, और यह है मेरा यूट्यूब चैनल परदेसी मुंडा। तो मैं आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आज हाज़िर हूँ, और सबसे पहले उन लोगों को वेलकम करता हूँ जो मेरे इस चैनल पर नए आए हैं। और उन लोगों के लिए कुछ गुजारिश ये भी है कि अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों और फैमिली फ्रेंड्स के साथ, और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए आज की वीडियो करते हैं शुरू। तो आज की वीडियो है जनाब, मैं जॉब की रूटीन आपसे शेयर करूंगा। तो मिलते हैं अपनी तैयारी के बाद। मैं तैयार हूँगा, उसके बाद फिर आपसे मुलाकात होती है। तो चलते हैं तैयारी की तरफ। तो ये ले व्यूअर्स, मैं रेडी हो चुका हूँ जॉब पर जाने के लिए। तो मेरे साथ रहिए और एंजॉय कीजिए इस वीडियो को। तो चलिए चलते हैं। तो नाज़रीन, मैं घर से निकल चुका हूँ, और सबसे पहले तो मुझे ट्रेन लेनी पड़ेगी, और ट्रेन स्टेशन जो है वो घर से तकरीबन 15 मिनट की दूरी पर है। तो चलिए मेरे साथ और एंजॉय करते रहिएगा। मैं पहुंच आया हूँ स्टेशन पे। तो ये स्टेशन का अंदर व्यू है नाज़रीन, आप देख सकते हैं। इन्होंने निशान भी लगाए हुए हैं कि कोरोना की वजह से, वैसे भी निशान लगे होते हैं यार, ये स्पेशल निशान लगाए हुए हैं इन्होंने एरोस की। और उसके लिए स्टे सेफ। Service to London Liverpool Street. Cornet Manor Park, Forest Gate, Maryland, Stratford and London Liverpool Street. This train is formed of 7 coaches. This train is currently between 7 Kings and Guildford. एक और ट्रेन लेनी पड़ेगी, तो रहिए मेरे साथ। ये ट्रेन मेरी आ गई है नाज़रीन। London Liverpool Street. Cornet Manor Park, Forest Gate, Maryland, Stratford and London Liverpool Street. This train is formed of 7 coaches. तो हम जाएंगे अंदर। Ilford. This is at
TfL rail service to Manor Park. जहाँ मैंने उतरना है आखिरी स्टॉप पे, वहाँ तक मेरा टाइम लग जाता है तकरीबन 30 मिनट्स, अराउंड 30 मिनट्स लग जाते हैं। और पैदल वॉक तकरीबन दोनों तरफ से, घर से स्टेशन तक और आखिरी स्टेशन से जॉब तक जो है तकरीबन लग जाते हैं अराउंड 25 मिनट। तो ये अराउंड 1 घंटे का सफ़र है ऑल टुगेदर एक साइड का। Mind the gap between the train and the platform. अब यहाँ से मैं एक और ट्रेन लूँगा, तो रहिए मेरे साथ। She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into her side. La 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 la. तो व्यूअर्स, मैं ट्रेन से उतर चुका हूँ, तो अब मैं स्टेशन से बाहर निकलूँगा। तो चलिए मेरे साथ चलते हैं बाहर।
ये ले व्यूअर्स, मैं पहुंच आया हूं अपनी जगह पे। तो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो नए व्यूअर्स हैं उनके लिए रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।